is to identify the sin. Now, the narrator interfered and she asked her mother about missing the things of her house. Her mother told that she had an old friend named Mrs. Darling. Mrs. Darling made her sure that she would keep her things safe during the bath. Then she would return. After the bath, she would return. But in reality, Mrs. Darling was dishonest. She was selfish. And she did not want to return her things, her valuable things, precious things, which she brought from the narrator's mother's house. When the war was over, the narrator went to her house, but she refused to recognize her. When the narrator returning from her house, she was thinking about her mother, who had recognized, who had told about Mrs. Darling. So she was thinking that when she proposed, she suggested her mother that she should not have came. She would ask her that whether she would return or not, and she would also ask narrator asked her mother not to give these things. That said, she did not like the behavior of her mother. She did not want that her mother should be so kind that she should give all the things. She should not allow Mrs. Darling to take and to carry all the precious things from her house. This behavior was not liked by the narrator in those days when her mother was alive. But now her mother was dead and the narrator went to the house of Mrs. Darling to meet her, but she found very cold welcome, very indifferent welcome. Now she was returning from her house and she was going to the railway station. She was passing through the street. She was watching the old things, the ancient things, that is, trees, houses, streets. That's what she was watching. Those things we are reminding about those old times when she came, when she used to come from the university and for short history, for the summer vacation, for standing for passing the vacation. That's what she was thinking. She was also thinking that once when she came to her house, her mother recognized, her mother identified. That's it. Her mother introduced about the about Mrs. Darling, that she is Mrs. Darling. But the writer and narrator saw only once. She had brought them. She put a head. That's it. Here, we will find the question is given. But as the narrator, remember about Mrs. Darling as she saw her for first. Then she saw her first time, then she came during the vacation. जब वो अपने घर छुट्टी पर आई हुई थी उस वक्त एक बार उस वक्त जब उसकी माँ जीवित थी तब मिसेस डार्लिंग को हल्का झलक दिखती थी. वही कह रहा है तब देखी थी नरेंद्र ने क्या याद आ रहा है, क्या आ रहा है उसको मिसेस डार्लिंग के बारे में. कहती है मीनवाइल आई हैव अराइव्ड एट द स्टेशन.
ये सब खुद के रास्ते में विचार करते हुए आ रही है और वो रेलवे स्टेशन तक आ गई विदाउट टेलिंग मी मच इंटेंशन यदि विदाउट जो रास्ते में जो चीजें गिरी थी उनकी तरफ ज्यादा ध्यान नहीं दिया उसे ऑन द वे रास्ते में जो भी चीजें थी उनकी तरफ अधिक ध्यान नहीं दिया आई वाज पार्किंग इन एवरी प्लेसेस अगेन फॉर द फर्स्ट टाइम कहती है कि आई वाज पार्किंग इन एवरी प्लेस और मैं जो पच्चीस हमारे सामने उनसे होकर के जा रही थी कहती बात सिंस अबाउट युद्ध के बाद युद्ध जब समाप्त हो गया था उसके बाद कोई सामान बराबर मिसिंग डॉली ले जा रही थी इस
सी बोरिंग ब्राउन और उस पर क्या पहनेंगे वो सी बोरा ब्राउन ब्राउन कलर का एक कोट पहनेंगे एमसीएफ के से एफएच जो शब्द आया है एक जैसा आकार रहे एक तो लगाई थी अस्पष्ट टाइप का कोट का सिर्फ लेस शब्द आया है ये तो आ गया इंपॉर्टेंट का नरेंद्र रिमेंबर अबाउट दिस इज डॉलिंग एस सी साफ अब ये आंसर ये एज सी साफ हर कॉल का फर्स्ट टाइम अंडरस्टैंड रिटर्न रिमेंबर एट सी बोर आ ब्राउन कोट एंड आसिया प्लेस और क्या हर बैक पार्ट को जैसी है भी ब्रॉड अब बात आती है जैसी लेफ्ट पार्ट में इतना भारी सामान जब ले जा रही है तो अगर ज्यादा दूरी ले जाना होगा प्रॉब्लम आएगी तो जो नरेटर है उस वक्त की बात हो रही है उसकी मान ली गई तब नरेटर ने पूछा था नरेटर उस वक्त की स्टूडेंट तो उस वक्त पूछा था क्या पूछा था अपनी माँ से माँ जैसी लेट और अभी क्या माँ ये बहुत दूर तो नहीं रहती है क्यों अपना सामान ले जा रही है घर में अपने घर से परेशानी आई इसका मतलब ये जा रहा है कि जो राइटर है कंडक्टर है वो ये नहीं चाहती थी कि हमारे घर से सामान ले जाए लेकिन माँ थी माँ की वजह से ये इसको ये सब सहन करना पड़ा तो फिर भी माँ से पूछ रहे जो ना ये बहुत दूर तो नहीं रहती सी का डिफिकल्टी सी एंड गोइंग आउट ऑफ द हाउस क्यों ये परेशानी इसको दी थी कौन सी परेशानी क्योंकि वो भारी भरकम सूटकेस में अपने घर से क्या ले जा रही थी सामान ले जा रही थी इसी कठिनाई आ रहा होगी क्या करती हूँ ले जाना माँ ने बताया उस वक्त क्या बताया इन मार्गोनी वहां तक जाना है इसको मार्गोनी स्ट्रीट तक जाना है ठीक है एक बार आपको ध्यान होगा एंड द लेटर देन टू मीट मिसेस डॉली देन सी सा आर नेम के ऑन या अबव द डोर ऐसा नहीं और आठ बार देते एक बार देते द नंबर 46 एट डॉली इन्हें वाइट इनेबल इनेबल मींस पेंट अब वही नंबर जो उस वक्त लिखा था वही नंबर किसने बताया वहां जाना है इस मेला को इन मार्ग को मतलब हाउस नंबर 46 मिसेस डॉली गली का नाम इन मार्कोनी माने का मार्कोनी स्ट्रीट तक जाना है नंबर क्या है 46 और ये भी कैसे बेटा इसको याद रखना रिमेंबर रिमेंबर क्या इस नंबर को याद रखना आई गेट रिमेंबर गली तो कहती हां मैंने उस नंबर को याद रखा पते को याद रखा और एक केंद्र में उनको इकट्ठा किया जा रहा था क्या नाम था कॉन्सेंट्रेशन केंद्र ये सब चीज को किसका ऑर्डर था नाजिस क्या नाम है उसका हिटलर वो वहां था कह रहा है कि जो वॉलेंट ने सेकेंड वर्ल्ड वार हुआ उस दौरान था कि आके मेरा बट आई हेट इट आई हैव वेटेड अ लॉन्ग टाइम टू गो देयर लेकिन मुझे बहुत लंबा समय लग गया इस पते पर पुनः जाना इनिशियल प्रारंभ में आपका कमेंट यस इस पर था ऑल इट तो हो गया आई वाज एट मून दी नॉट इंटरेस्टेड इन आवर नेक्स्ट बुक एट दी एंड कि मेरा आपका इंटरेस्ट भी नहीं था बिल्कुल भी रुचि नहीं इन आवर गेट स्टोडा स्टोडा का मतलब होता है वो पुरानी चीज पुरानी चीज ये मतलब कि सामग्री से अपनी क्या करे नेचर ली आई वाज आपको रहता है एफ्टेड और कैंडीज वाली को अपनी रुचि करना ये काफी डरी हुई भी थी एफ्टेड ऑफ की कंप्लीटली की थी वो चीजों का सामना करते हैं क्यों वो चीजें सब मान की चीजें देखो कि मान की याद आएगी इसलिए उस चीजों को देखना भी बड़ा डर लगता है जैसे बिलोंग टू ए कनेक्शन कनेक्शन बड़े समान दैट नो लॉन्गर एक्सिस्टेड जिस आदमी से उन चीजों का संबंध था वो चीजें अब एक्सिस्टेड माने रही थी विच वी हैड हिडन अवे इन कपूर और वो सारी चीजें थी हिडन अवे इन कपूर ये सारी चीजें अलमारी में छिपी हुई थी बॉक्स से संदूक में थी इन केकिंग इन बेन और ये सब ध्यान से इंतजार कर रही थी अंटिल दे वियर को बैक इन देयर प्लेस कर दे कि ये सब डेकोरेशन वाली चीजें जो संदूक में लगी रखी थी और भी ऐसी अस्पष्ट जैसे बंदूकदार स्थान पर रखी थी मिलता बता रही है कि ये इंतजार कर रही थी हमें ऐसे स्थान पर लगाया जाए जहाँ हुआ पड़ा है लेकिन दूसरी बात वो ऐसे व्यक्ति से रिलेटेड थी वो चीजें जो मर गई थी जबकि
वो सब चीजों को अब मेरी रुचि भी नहीं होती ज्यादा उनको देखने की, है ना। यदि आप की नॉन इंटरेस्ट, अब मेरे को उस सामग्री पुराने चीजों को रुचि नहीं थी और मैं डर भी लगता था, क्यों, जब देखूंगी तो माँ की याद आएगी, माँ मर गई है, माँ से सपने दिखता है, ठीक है। इसके घर में मिसेज डॉली के घर में जितनी चीजें थी मिसेज डॉली के घर में ये सब किसकी थी, मिसेज जैस। मिसेज जैस कौन है, मार्गा बिंदु की माँ। तो वस्तुएं देखेगी तो माँ की याद आएगी, माँ किससे मर गई है, युद्ध में मर गई। यानी वेर वेर पुट बैक इन देयर प्लेस, सीरियल आगे बात आती है, पीछे इंडियोर, इंडियोर का मतलब सेट करना, ऑल दो ईयर, ऑल दो ईयर इतने साल जो माँ को युद्ध के दौरान इतने साल रही थी और देखता था वहां पहुंचना, इतने साल के दौरान ये सब चीजें को ये सब पर से सहन करनी पड़ी, बिकॉज सीरियल क्योंकि वस्तुएं वस्तुएं कभी मत बचती नहीं है, तो वस्तुएं तो चली गई लेकिन वस्तुओं को तो ये वर्तों सेव करना पड़ा, लेकिन मेरी माँ से नहीं कर पाई क्योंकि वो व्यक्ति वो मर गई। अभी की बात आती है कि भाटाई भाटे का लगे अधिकार है वापस पसनी ही मित्र इसी जाते हैं, तो कैसे क्या क्या करती है, तो राइटर द ललिता रिमार्क दैट सी फाउंड वेरी कोल्ड वेलकम वेरी इंडिफरेंट वेलकम एंड सी डिड नॉट लेट हर इंटर इन हर हाउस रिटर्न रिकॉग्नाइज हर फ्रॉम द कार्डिगन दैट कार्डिगन बिलोंग टू हर मदर मिसेस एस अस्टेन। और क्या है इसके बाद क्या क्या और याद करती है, इसके बाद हम करते हैं सी सा मेनी थिंग्स ऑफ मेनी थिंग्स ऑफ द ओल्डन टाइम दोस थिंग्स वी आर रिमाइंडिंग द एंशिएंट अबाउट द एंशिएंट टाइम बट द राइटर थॉट दैट she did not want to disturb by seeing those ancient things which we are reminding to her mother sisters that they are new. Adita, how did the narrator decide to go there to the place? How did the narrator? Basically, ये कहूँगा इसको